गulfunboxing। ओके गाइस, मरहबा, अहलन व सहलन। कुछ समझ में नहीं आया? वेलकम बोल रहा हूँ यार, बहरीन में हूँ, थोड़ा बहुत अरबिक बोलूँगा। आज मैं लाया हूँ इसको, देख रहे हो ना भाई, ये क्या है? ये है हमारा सिंचन भाई। Oh my God! Wow! आज हम लोग इसी से बातें करेंगे, आज कोई अनबॉक्सिंग नहीं होगा। ओके चलो ठीक है यार, जोक वोक साइड में करते हैं। तो अभी हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे इसका। ये क्या है थोड़ी देर में पता चलेगा। तो देखते हैं क्या है भाई बॉक्स में। गजब का चीज़ है बॉस, टाइम पास करने के लिए, म्यूजिक लवर्स के लिए बेस्ट चीज़ है। चलो भाई, हम लोग के पास में है पोलराइड का अलार्म क्लॉक, कम FM, कम AM, कम, बहुत सारा कम करके बहुत सारी फीचर्स हैं इसके अंदर में। चलिए देखते हैं बॉक्स में। और कुछ नहीं है ब्रो, ये है ऑल इन वन। ये है उसका नॉर्मल डिवाइस, जो उसका बेसिक डिवाइस है, ये वो है। और ये है उसका चार्जर अडेप्टर, और उसका वायर काफ़ी बड़ा है। तो इसको आप प्लग करो और अपनी मर्ज़ी का जितना भी गाना है FM पे, अगर आप FM लेवर्स है तो ये आपके लिए बेस्ट है। इसको आप यूज़ कर सकते हैं अपने ड्राइंग रूम में, अपने किचन में। अगर किचन में आप काम कर रहे हैं तो वहाँ पर गाने वाने सुनने के लिए बहुत अच्छा चीज़ है, या फिर अपने रूम में भी रख सकते हैं। ओके, अगर इसका बिल्ड क्वालिटी का बात किया जाए तो बहुत ही प्रीमियम सा क्वालिटी है इसका, वेरी गुड। और सामने में इसका नॉर्मल स्क्रीन है, यहाँ पर ऑप्शंस दिए हुए हैं। आपका AM PM हिसाब से आपका अलार्म सेट करना होता है। आपका FM के लिए आप FM डाल सकते हैं, अगर आप अलार्म स्लीप मोड में डालने के लिए तो वो चीज़ यहाँ पर दिया हुआ है। आपका ऑडियो इफेक्ट्स को भी थोड़ा बहुत मेंटेन करता है ये चीज़। ओके, ये हो गया फ्रंट। इसका टॉप पोजीशन में यहाँ पर उसका नॉर्मल स्पीकर दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद आपके ये कुछ बटन्स हैं जिसमें से आप AM, FM और क्लॉक इस चीज़ पे स्विच कर सकते हैं, ठीक है। इधर आपका अलार्म का मोड ऑन ऑफ करने के लिए उसका डेडिकेटेड की दिया हुआ है, ठीक है। अभी आपने अलार्म प्रेस कर दिया है, नींद में अलार्म बज रहा है। मैक्सिमम लोग चाहते हैं कि थोड़ा बड़ा बटन हो, इसीलिए कंपनीज भी बड़े बटन्स देते हैं ताकि आप उसको स्लीप मोड, आप जब स्लीपिंग के हालत में रहे, नींद के हालत में रहे, तो उसको आप अलार्म बंद करने के लिए, स्नूज करने के लिए उसको आप क्लिक कर सकते हैं। बाकी जो दो बटन्स है वो टाइम सेट करने के लिए है, और या फिर आपका चैनल चेंज करने के लिए। FM के बहुत सारे चैनल्स होते हैं, आप उसको चेंज कर सकते हैं। अगर कोई थोड़ा सा भी दिक्कत होता है कि आपका FM का कनेक्टिविटी बराबर आपके रूम पे नहीं है, तो ये उसके साथ में एंटीना दिया हुआ है। एंटीना भी इसका बहुत ही पावरफुल एंटीना है, मैं काफ़ी इसको यूज़ किया हूँ, अच्छा साउंड क्वालिटी है। और एंटीना भी अभी मुझे तो एंटीना का यूज़ लगा नहीं है, लेकिन जस्ट इन केस अगर आपको लगे तो आप यूज़ कर सकते हैं। साइड में कुछ इसका है नहीं, जैसे कि आप देख सकते हैं। साइड इस कम्प्लीटली जो है इसके टॉप पर है, ठीक है। अब यहाँ से सारा का सारा मॉड्यूल आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। इस साइड में आप जो कुछ भी करेंगे उसका इम्पैक्ट आपको यहाँ दिखेगा। पीछे में कुछ ज़्यादा कुछ है नहीं, बेसिक इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है। ब्रांड की बात करेंगे तो ये वन ऑफ द बेस्ट ब्रांड ऑफ अलार्म क्लॉक और FM का है, पोलराइड ब्रांड का है। और मॉडल नंबर इसका है PKS-108। एब्सोल्युटली माइंड ब्लोइंग, क्योंकि इस मॉडल में जो चीज़ ये लोग पोलराइड ने डाल करके दिया है ये बहुत ही यूनिक है। 2-3 प्रोडक्ट्स को मिक्स करके बनाया गया है, अच्छी चीज़ है। साउंड क्वालिटी अच्छा है, और इसका सिग्नल स्ट्रेंथ भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ देखा जाए, इसका वायर जो है काफ़ी, ये एक चीज़ मुझे थोड़ा सा दिक्कत लगा कि अगर इसके साथ में अगर डिटैचेबल वायर रहता तो बढ़िया रहता, बट ये डिटैचेबल वायर नहीं है। तो जहाँ पर भी आप चलेंगे इसको आपको पावर के साथ में कंटिन्यू प्लग ऑन करके रखना पड़ेगा। पोलराइड इसके अलावा और भी बहुत सारा चीज़ बनाता है, बहुत सारे प्रोडक्ट्स में, जैसे कि वो कैमरा बनाता है, बेबी कैमरा हो गया या फिर मैच्योर कैमरा हो गया। DSLRs में नहीं है, लेकिन अप टू रेगुलर कैमराज वो बनाता है। उसके अलावा FM रेडियो है, और भी कई सारी चीज़ें हैं। तो आप वेबसाइट में जा करके आप चेक कर सकते हैं, नहीं तो मैं पोलराइड का वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। और अगर बात किया जाए इसके प्राइस का, तो प्राइस बहुत ही इसका जेन्युइन है। मैंने इसको ख़रीदा है तकरीबन 5 दिनार में, 5 BHD बहरीनी दिनार 5 में मैंने इसको ख़रीदा है। इंडियन करेंसी में वो तकरीबन 1900-1000 के आसपास में आता है, लेकिन उस प्राइस रेंज में ये चीज़ थोड़ा सा एक्सपेंसिव पड़ जाता है। इंसान सोचता है कि भाई अलार्म क्लॉक में 1000 रुपये का खर्चा करके क्या फ़ायदा, लेकिन
ये चीज़ 2-in-1 कॉम्बिनेशन के साथ में है। ओके, प्लस इसका रिलायबिलिटी और इसका ड्यूरेबिलिटी बहुत तगड़ा है। ठीक है, और भी दोस्त है मेरे जो इस टाइप का इक्विपमेंट यूज़ कर रहे हैं पिछले 2-3 साल से, ख़राब नहीं हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। इस चीज़ का ये है कि क्योंकि कंपनी इसका जो है बहुत ही तगड़ा कंपनी है। इस तगड़े कंपनी के साथ में ये कंपनी का प्रेस्टीज लेकर के जो मार्केट में जब चलता है तो ये अच्छा परफॉर्मेंस देता है, ये बुरा परफॉर्मेंस नहीं देता है। सो दिस इज़ ऑल। आपको ये प्रोडक्ट कैसा लगा मुझे रिव्यू करके बताएं। पूरा वीडियो देखें प्लीज़। आप लोगों में बहुत लोग हैं कि जो वीडियो शुरू करते हैं लेकिन पूरा नहीं देखते। प्लीज़ वीडियो पूरा देखें भाई, बहुत मेहनत से रिसर्च वगैरह करके मैं आप तक लेकर के आता हूँ और आगे मेरा मेहनत जारी रहेगा। ओके, इससे पहले जो वीडियो मैं बनाया था एप्पल एयरपॉड का बनाया था, नॉट ओरिजिनल बट फॉर द मास्टर कॉपी, तो उसका जो लिंक है आपको आई बटन में मिल जाएगा। आप जाओ, क्लिक करो, उसको भी देखो, उसमें भी अपने रिव्यूज़ दो। वीडियो बनाने के दौरान मेरे साथ में अगर मैंने कुछ गलत बोल देता हूँ या फिर ये चीज़ होना चाहिए कि नवाब को ये ऐसा नहीं बोलना चाहिए या नवाब को ये इन्फॉर्मेशन सही से देना चाहिए, तो प्लीज़ गिव मी योर सजेशन। आई वेलकम ईच एंड ऑल सजेशन जो आप लोगों की तरफ से आने वाला है। मैं सजेशंस हर एक कमेंट्स पढ़ रहा हूँ और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। प्लीज़ कीप्स ऑन कमेंटिंग और अपना प्यार बनाए रखो। एंड आई लव यू सो मच।